क्या आप जानते हैं एक पेड़ एक साल में कितना ऑक्सीजन देता है? 1 मीटर पेड़ लगभग 118 किलो ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है हर साल, और ये एक इंसान के पूरे साल के ऑक्सीजन की जरूरत के बराबर होता है। सोचो, हर घर के सामने एक पेड़ होता तो हम अपने एनवायरनमेंट को कितना बेहतर बना सकते थे। इसलिए तो कहते हैं पेड़ लगाइए और फ्यूचर बचाइए। ऐसे और अमेजिंग फैक्ट के लिए इकोटिज फैक्ट को सब्सक्राइब करें।